जहाँ पर हर रोज़ हम इंडिया में देखते हैं कि गरीब से गरीब इंसान जो रास्ते पर भीख मांगते हैं उनके पास रहने के लिए घर नहीं होते। वहीं ब्राज़ील में एक कमाल की खोज की है। ओके, तो वो है कि ब्राज़ील में जो घूमने वाले आवारा कुत्ते होते हैं उनके लिए भी वो लोगों ने घर मकान बना दिए हैं। उनकी एक सेपरेट बस्ती तैयार की है, उसका नाम रखा है फेवेला। इसका मतलब होता है कि गरीबों की बस्ती, और वहाँ पर तकरीबन 16,000 से भी ज़्यादा कुत्ते रहते हैं। और इतना ही नहीं बल्कि इनके लिए सेपरेट दान संस्था भी ओपन की है जो इनके लिए हर महीने 10 टन खाना प्रोवाइड करती है। क्या लगता है आपको, इंडिया में भी ऐसा करना चाहिए? कुत्तों के लिए, इंसानों के लिए करेंगे तो बहुत होगा। क्या लगता है आपको? कमेंट में जरूर बताइए। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के जाना। थैंक यू सो मच।